देखिए दोस्तों, ये प्रेस है। आज हम प्रेस रिपेयर करना सीखेंगे। इलेक्ट्रिकल प्रेस, लाइट वेट प्रेस से बोलते हैं इसको। इसको रिपेयर करने के लिए सबसे पहले इसका पीछे वाला ढक्कन खोलते हैं अपन। ये प्रेस हर किसी के घर में मिलती है और यहाँ पे एक पेच होता है। इस पेच को पेचकस की सहायता से अपन खोलते हैं। इसको खोलने के बाद में यहाँ पे इसके कनेक्शन वायर मिलते हैं। इसमें देखो आप, ये 3 वायर ऊपर लीड के होते हैं और ये 3 वायर अंदर के आने वाले होते हैं। ये एक नियॉन लैंप होता है जो अपन को इंडिकेटर करता है कि लाइट आ रही है कि नहीं आ रही है। अब मेन चीज़ ये होती है, ये तो अर्थ वायर है, इसको तो छोड़ दो, ग्रीन वाला तो। और ये जो 2 वायर हैं इनको अपन कंटिन्यूटी टेस्ट करते हैं। अगर इनमें कंटिन्यूटी सही दिखा रही है तो अपना सारा जुगाड़ सही है। ये देखो, ये बल्ब कंटिन्यूटी टेस्टिंग का है, सीरीज बल्ब है ये। इसके थ्रू अपन इसको चेक करते हैं। ये कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा अभी, इसका मतलब इसमें प्रॉब्लम है प्रेस में। अर्थ दोष अपन देख लेते हैं इधर से। अर्थ दोष नहीं दिखा रहा, इसका मतलब प्रॉब्लम है। इसको खोलना पड़ेगा प्रेस को अपन को। तो इसकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करने के लिए इसको खोलना है। खोलने के लिए सबसे पहले इसके नीचे यहाँ पे 2 पेच आते हैं। ये 2 पेच अपन खोलते हैं यहाँ से और इसको थोड़ा सा अलग करते हैं पार्ट को। यहाँ से ये बीच में रेगुलेटर है, इसको निकालो। इसके नीचे भी 2 पेच आएंगे। ये देखो, एक पेच यहाँ पे है, ये इसको खोलते हैं पेचकस की सहायता से, टेस्टर की सहायता से, जो भी है अपने पास में। ये दोनों पेच खुल गए, 2 इधर और 2 इधर, ये 4 पेच होते हैं। चारों पेच खुल गए। उसके बाद में इसको अपन हल्का सा उठाते हैं और उठाते टाइम पे देखो यहाँ पे इसके अंदर लॉक आता है। इधर की साइड में यहाँ पे लॉक है, पेचकस लगा के इस लॉक को निकाल देते हैं। ऐसे ही एक लॉक इधर आता है, ये इधर का निकल गया, ये पार्ट अलग हो गया। ठीक है दोस्तों, ये तार खोल लेते हैं इसका। इसको थोड़ा सा प्लास से पिचका के और ये निकाल दिया, ये अलग ही अलग हो गया। अब इसको खोलने के लिए इसमें 3 पेच आते हैं, 1 2 3। तो तीनों पेच खोल लेते हैं। ये तीनों पेज खोलने के बाद में इसके अंदर नीचे पूरा पार्ट दिख गया इसका। अब देखिए दोस्तों, ये जो इसका पार्ट है, इसमें ये है हीटिंग रोड, ये बेस प्लेट, इसको बेस प्लेट बोलते हैं, इसको हीटिंग रोड बोलते हैं, इसको थर्मोस्टेट बोलते हैं। ये टेम्परेचर के आधार पे होता है और यहाँ पे एक फ्यूज लगा होता है इसमें। दोस्तों अभी इसको अपन सीरीज टेस्टिंग करते हैं। तो सबसे पहले तो इसकी टेस्टिंग करते हैं रोड की, हीटिंग रोड सही है या ख़राब है। तो हीटिंग रोड के दोनों पॉइंटों पे अपन लगाते हैं बल्ब को, टेस्टिंग को। ये देखो, ये सही दिखा रही है, इसका मतलब हीटिंग रोड अपनी सही है, ठीक कंडीशन पे है। इसके बाद अपन देखते हैं थर्मोस्टेट को, इसका जो ये टेम्परेचर वाला थर्मोस्टेट होता है, इसको। इसके अंदर देखो थर्मोस्टेट भी सही है, थर्मोस्टेट सही है, हीटिंग रोड सही है। अब देखो दोस्तों, इसका ये तार है, ये तो अर्थिंग वाला है, नीचे लगा हुआ है बॉडी में। तो इसको तो छोड़ दो एक बार के लिए, इसको देखना नहीं। अब यहाँ से सप्लाई है लाल वायर में, यहाँ से सप्लाई थर्मोस्टेट में आती है। अब इसको अपन इसके साथ में एक बार लगा देते हैं और अब अपन इसको चेक करते हैं। थर्मोस्टेट को यहाँ पे लगाया, थर्मोस्टेट को घुमा के देखते हैं। यानी कि थर्मोस्टेट ऑफ नहीं हो रहा, चल तो रहा है लेकिन ऑफ नहीं हो रहा। जो ऑफ होना चाहिए था वो नहीं हो रहा। तो इसमें हल्की सी सेटिंग करनी पड़ेगी इसकी, वो सेटिंग अपन कर लेंगे। अभी थर्मोस्टेट के बाद रोड से यहाँ आया और यहाँ से ये नीला तार आउट हो रहा है अपना, ये
ये वाला, ये इसमें सप्लाई नहीं आ रही, इसमें आ रही है बट इसमें नहीं आ रही। इसका मतलब यहाँ पे एक फ्यूज होता है इसका, वो फ्यूज में प्रॉब्लम है। इसको खोल के देखते हैं अपन फ्यूज को। वीडियो इसके लिए बड़ा, इसको देखिए दोस्तों, ये पेज खोल लेते हैं यहाँ से, और इसको खोलने के बाद में इस वायर में ये जो स्लीव लगी हुई है इसको हटाते हैं। ये देखो, ये एक फ्यूज है इसका, ये जो फ्यूज है ये कंटिन्यूटी दिखाना चाहिए। ये सेफ्टी फ्यूज लगाया जाता है इसमें, ये कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा, इसका मतलब ये फ्यूज खराब हो गया। ये यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे नहीं दिखा रहा, इसका मतलब ये फ्यूज खराब हो गया। अब देखो, ये फ्यूज इसमें लिखा हुआ है 250 वोल्ट 10 एम्पियर, 10 एम्पियर का फ्यूज है ये, और ये 240 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर तक काम करता है ये। तो ये खराब हो गया तो कोई बात नहीं, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। अगर आपको कभी ऐसा हो जाए, फ्यूज खराब हो जाए, तो इसमें आपको बिल्कुल नहीं घबराना। आपको बस करना क्या है, इसको यहाँ से निकालो फ्यूज को, इस वायर को यहाँ से काट दो, और इस वायर को यहाँ से काट दो, और इस फ्यूज को बाहर निकाल दो, और इसको यहाँ से लेके इसको छील दो दोनों साइडों से, ज्वाइंट करो दोनों को अच्छा सा, बढ़िया सा ज्वाइंट करके, और इसमें स्लीव पहना दो। देखिए दोस्तों, अगर इसके अंदर थर्मोस्टेट खराब है तो लग जाएगा, लेकिन अगर इसमें हीटिंग रोड खराब है तो आपको कुछ नहीं करना, फिर बाद में प्रेस को फेंक दो, सबसे बढ़िया इलाज है, क्योंकि उसमें इतने पैसे लग जाएंगे और कोई मतलब नहीं निकलेगा। ये लो, ये हो गया रिपेयर इसका। अब देखो, अब कंटिन्यूटी दिखा रहा है क्या, एक बार अब दिखा दिया, कंटिन्यूटी सही है। अर्थिंग, अर्थिंग नहीं है, ये अर्थिंग वाला वायर भी सही है, अर्थिंग नहीं दिखा रहा, ये देखो ओके। अब इस प्रेस को जिस तरह से अपन खोले थे वैसे की वैसे एज इट इज इसको फिट करना है, ठीक है दोस्तों। और ये प्रेस अपनी ओके हो गई रिपेयर। अब इसको एक बार अपन ये सेट कर देते हैं, इसका थर्मोस्टेट क्यों नहीं काम कर रहा है, ये थोड़ा सा अप डाउन करके देख लेते हैं इसको। इसकी थोड़ी सी अलाइनमेंट सेटिंग होती है यहाँ से, वैसे तो ये नया ही लगता है खराब होने के बाद में, लेकिन ये इतना खराब नहीं हुआ है कि नया लगाने की ज़रूरत पड़े अपने को, इसलिए